हेलो फ्रेंड्स, आज की इस छोटी सी वीडियो में हम बात करेंगे कि खराटे लेना को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। खराटे लेना एक आम सी बात है, ज़्यादातर लोगों को खराटे आते ही होंगे, पर आपने सोचा नहीं होगा खराटे को इंग्लिश में क्या बोलते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो के साथ बने रहिएगा और वीडियो को प्लीज़ लाइक करना ना भूलें, जिससे कि हमारा मोटिवेशन बढ़े और इस तरह की और इंपॉर्टेंट वीडियोज हम आपके लिए जल्द से जल्द लेकर आते रहें। तो खराटे लेना को हम इंग्लिश में बोलते हैं स्नोर, स्नोर, स्नोर। फॉर एग्जाम्पल, मैं खराटे ले रहा हूँ। आई एम स्नोरिंग, आई एम स्नोरिंग। आई होप आपको ये समझ आ गया होगा। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक किए बिना मत जाइएगा। थैंक यू।